तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल है। कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग अच्छे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। और आज का ब्लॉग शुरू होता है इस जगह से। गाइस, तो मैं अभी अंदर था, कमरे में था और बाहर आके देखा तो बहुत तेज बारिश होने लगी है। आप लोग देख सकते हो किस तरह से बारिश हो रही है। आप लोग देख सकते हो कि किस तरह से बारिश हो रही है, बहुत तेज हो रही है। और यहाँ का मौसम कैसा है और आप लोग देख कर बताइए। आप लोग कमेंट में बताना फिर से वहाँ पर जाना है, क्योंकि वहाँ पर वीडियो बनाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कैसा है क्या है वहाँ पर। और आप लोग कमेंट में बताना। गाइस, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर हम एडिटिंग करने जा रहे हैं और मिलते हैं थोड़ी देर के ब्रेक के बाद। तो चलिए देख। A few moments later. कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन अभी भी बारिश हो रही है, बहुत तेज हो रही है। और उससे तो आज हम ग्लास कटर से ग्लास काटने जा रहे हैं। आप लोग देखिए कैसे कटता है ग्लास। वैसे तो हमने कभी काटा है नहीं, लेकिन देखते हैं कैसा कटता है। और तो देखते हैं, लेकर आते हैं ग्लास। गाइस, तो ये है ग्लास कटर। अब काट के देखते हैं कटता है या नहीं। कटा तो, लेकिन और जगह से भी टूट गया है। कटा तो नहीं, लेकिन चलिए चलते हैं, देखते हैं, घर ही चलते हैं क्योंकि कटा है नहीं। अभी भी बारिश हो ही रही है। अबे यार, ये गेट किसने खोल दिया? गेट बंद करते हैं, देखते हैं। रुक जाइए जरा। गाइस, तो हम गेट बंद करके आ चुके हैं और ये वाला गेट पता नहीं किसने खोल दिया था, अपने आप ही खुल गया था या पता नहीं कैसा। गाइस, तो आप लोग देखिए किस तरह हो रही है अभी भी बारिश। गाइस, तो आप लोगों को एक चीज़ दिखाएं, हमारे यहाँ शलीफा बहुत बड़े बड़े हो गए हैं। गाइस, ये लो देखो। और हमारे यहाँ एक ही नहीं है, बहुत सारे पेड़ हैं। वो जो आखिरी तक देख रहे हो वहाँ पर तक पेड़ है। एक बीच में चीकू का पेड़ है और एक सूख गया था, आप लोगों को जो दूसरे ब्लॉग में दिखाया होगा। गाइस, तो चलिए छत पर चलते हैं, आप लोगों को यहाँ नीचे का व्यू देखते हैं कैसे। जाते जाते आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। और हमारे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, उसको चेक करके देख लेना। दूसरा वीडियो